सो गाइज आज आ चुके हैं हम एक यूनिवर्सिटी में घूमने के लिए गाइज, पंजाब यूनिवर्सिटी। एंड ये हमारे साथ है गाइज लड़का, थोड़ा पतला है बट खाना खा लेता है थोड़ा बहुत। और ये वाला गाइज लड़का, ये शेफ़ है गाइज। अभी आज छुट्टी थी काम पे से, तो गाइज अभी हम सैर करने के लिए आ चुके हैं। एंड गाइज काफ़ी अच्छी जगह है। गैस ये यहाँ से वहाँ तक देख रहे हैं खेत, ये सब हमारा है गैस। देख लो अच्छे से, देख लो ये खेत वहाँ से वहाँ तक, वो वहाँ तक जहाँ तक नजर जा रही है। कितना बनाई जाता कैमरा। आज की वीडियो में इतना ही, तब मिलते हैं आपको कल। बाय बाय।